कस्टमर ने कहा, सर हार्ड ड्राइव से आवाज़ तो आ रही है, लेकिन मेरा डेटा कहाँ गया? ड्राइव कंप्यूटर में प्रॉपर्ली ओपन नहीं हो रही थी और हर बार स्टार्ट करने पर एक अनयूजुअल क्लिकिंग साउंड आ रही थी। हमने ड्राइव को बार बार रन करने के बजाय पहले केयरफुली डायग्नोस किया ताकि सिचुएशन और ख़राब ना हो। डायग्नोसिस के बाद रिकवरी प्रोसेस शुरू किया गया। हमारी टेक्निकल टीम ने केयरफुली काम किया और आखिरकार कस्टमर का इंपॉर्टेंट डेटा सक्सेसफुली रिकवर कर लिया। हार्ड ड्राइव में अनयूजुअल साउंड आए तो खुद से एक्सपेरिमेंट करना अवॉइड करें। डेटा इंपॉर्टेंट है, पहले प्रोफेशनल डायग्नोसिस करवाएं। सर्किट लैब डेटा रिकवरी से कंटैक्ट